नमस्कार दोस्तों, आप लोगों को सम्मुख छोटे बच्चे के बारे में कुछ कहूँगा। यानी छोटे बच्चे माता के जब दूध पीते हैं, किसी कारणवश मौसमी परिवर्तन और माता को खाने पीने की गड़बड़ी के कारण खांसी उत्पन्न जब होते हैं, वो खांसी को हम लोग क्या कहते हैं, काली खांसी या हुपिंग कफ। इस हुपिंग कफ बहुत हठीला जटिल बीमारी है। अगर छोटे नन्हे बच्चों को जब पकड़ लेता, उस हुपिंग कफ क्या करता है, छोटे बच्चे को कोखा मारता है, उस गले आवाज बैठ जाता है, कुत्ते के भांति भूखता जैसा मालूम होता है, सांस रुद्ध होने में लगता है। घर के सारे परिवारों यानी माता पिता तथा परिवारों सारे इंसानों परेशान होते हैं बच्चों के लिए। आप इस बच्चों के लिए आप बड़े कोई डॉक्टर के पास जा नहीं सकते हैं, क्योंकि आपको पैसा बहुत कम है, आप दरिद्र सीमा से नीचे हैं। आप पैसा कहाँ में पाएंगे, सिर्फ बड़े बड़े डॉक्टर के पास जाएंगे। अब घबराने की कोई बात नहीं है। आप हमारा साथ YouTube से संपर्क करें, आपको हम सहज से सरल तथा अचूक नुस्खा बताते रहेंगे। एक अचूक नुस्खा आप लोगों को सामने में प्रकट करते हैं, आप ध्यान से श्रवण करें। केला वृक्ष का खींचा पत्ता यानी तरुण पत्ता आप काटकर रौदा में बढ़िया से सुखा ले। इसका बाद आग में जलाकर उस पत्ते को राख बना ले। राख बनने के बाद कोई बढ़िया कपड़ा से बढ़िया से छान लीजिए, और छानने के बाद क्या कीजिएगा, एक कप में उस राख को डालकर शहद मिलाकर यानी मधु मिलाकर, और उसमें थोड़ा तुलसी के पत्तों का रस भी डाल दीजिए, और दोनों को एक साथ घोटकर इमलेशन की भांति जब बन जाएगा, बच्चों के मुंहों में चटा दीजिए। दिन में 3 बार ऐसा कीजिए। आप पहले दिन से ही हुपिंग कॉफी व काली खांसी कमने लग जाएंगे। आप इसी तरीका 3 दिन प्रयोग करें, दिन में 3 बार। 3 दिन के बाद आपको बच्चा पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाएगा, मतलब खांसी आराम हो जाएगा, आपको बच्चा का श्वास कष्ट खत्म हो जाएगा, आपको बच्चों को डब्बा चलना पार्श्वशूल वो भी खत्म हो जाएगा, बढ़िया से सो पाएंगे, माता का दूध भी बढ़िया से पी पाएंगे, आपका घर में खुशी खुशहाल हो जाएगा। धन्यवाद, नमस्कार।